हेलो गाइस, तो अभी हो रहा है सुबह का 7:05। तो हम आज जाने वाले हैं वाटर पार्क, टोर्नेडो वाटर पार्क। तो आप मिलते हैं, देखो तानिया जी से। ये गुंदरी आटा, इतना सारा आटा इतने सारे लोग काम मेरे अकेले से करवा रहे हैं। ये बैठे ये मौसी ने करवा अभी बनेगी आलू की सब्जी और पूड़ी। ये बेटी है उठाओ ना, लड़के उनको आदमी उनको उठाओ ना, वो भी गूंदेंगे ना आटा। वो लोग तो सो रहे हैं। ये मौसी बना रही चाय, उधर चढ़े आलू। तो अभी मिलते हैं आपसे थोड़ी देर।